So here in this video we are starting a new chapter. The name of the chapter is Microbes in Human Welfare. That means microbes who are useful to humans. Okay, so here we must know what are those microbes, how are they useful to us, and in what fields these microbes are useful to us. What economic benefits can we acquire from these microbes by knowing about the nature of the microbe, by knowing about the science of the microbe, okay? And after knowing all that, how we can acquire some benefits from these microbes, okay? This is what the chapter is all about. So here, first we have just talked about some introductory points of this chapter. In the next portion, we will move to the benefits that these microbes does to us, okay? So microbes forms the major component of biological systems on earth, is not it? It's a kind of a chain mechanism. Every organism is related to one another, and microbes play a very important role in maintaining that balance of the ecosystem in the earth. Hence the microbes are considered to be one of the most important and influential organism that is required in order to keep a balanced ecosystem, okay, or a balanced environment. Microbes belongs to a diverse group of organism. When we say microbe, we are trying to hint out bacteria, fungi, protozoa, viruses, microscopic plants, okay, microscopic plants, etc. So these are the organisms that we are trying to hint with the word microbes, okay. Microbes are present in a varied habitats like soil, water, air, inside the bodies of plants and animals, etc. Like there are so many habitats where they can reside, they can live, they can thrive, okay. Microbes are present even at sites where no other life form could possibly exist. जहाँ पे कोई जिंदा नहीं रह सकता वैसा जगह पे भी microbes का adaptability है कि ऐसा जगह में भी वो लोग जिंदा रह सकता है. जैसे कि thermal vents, hot geysers, hot springs, ये सब जो चीज है, these are बहुत गर्म कंडीशन होता है इन सब जगह पे, ठीक है. 100 डिग्री सेल्सियस प्लस होता है इनका टेम्परेचर, वहां पे भी ये रह सकता है. एज वेल एज इन स्नो, कंप्लीटली फ्रोजन लैंड में भी रह सकता है. डीप इन द सॉइल, हाईली एसिडिक एनवायरमेंट, कहीं मतलब एक्सट्रीम से एक्सट्रीम एनवायरमेंट का नाम ले लो, उस जगह पे तुमको माइक्रोब्स मिलेगा ही. कोई और ऑर्गेनिज्म उस एक्सट्रीम एनवायरमेंट में शायद नहीं रह सकता, लेकिन माइक्रोब्स जरूर रह पाएगा. माइक्रोब्स आर कॉजल एजेंट ऑफ मोस्ट ऑफ द इन्फेक्शियस डिजीज ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स, ठीक है ना. हम लोग हमारे बॉडी में, हम लोगों ने ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज में देखा कितना सारा डिजीजेस ये माइक्रोब्स हमारे में करता है. बैक्टीरियल डिजीज, वायरल डिजीज, प्रोटोजोअन डिजीज, ये सब हम लोगों ने देखा है, ठीक है. बट दे आर ऑल्सो यूजफुल टू ह्यूमन्स. दे कॉज डिजीजेस इन अस, दे आर इन्फेक्शियस टू अस, बट ऑल्सो देर आर सम माइक्रोब्स विच आर वेरी मच इंपॉर्टेंट और बेनिफिशियल फॉर ह्यूमन्स. Okay, what are those microbes? That is the point now. So now we will discuss about what are those microbes and how these microbes helps us in varied ways. How these microbes helps us in varied ways. How these microbes helps us in different fields, different aspects. That is what we will study. Okay, make notes. So now in this video, अभी हम लोग क्या कर रहे हैं? पहला application microbes का, पहला हमारे तरफ usefulness. माइक्रोब्स का पहला हमारा लाइफ में उसका एप्लीकेशन इन अ गुड वे, उसके बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं. तो पहला जो पढ़ रहे हैं, दैट इज माइक्रोब्स इन हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स. हमारा डे टू डे यूज, एवरीडे यूज में माइक्रोब्स या माइक्रोब्स का कोई रिलीज किया हुआ, उसके बॉडी का कोई प्रोटीनेशियस सब्सटेंस, माइक्रोब्स या माइक्रोब्स के बॉडी से रिलीज हुआ कोई प्रोटीनेशियस सब्सटेंस या माइक्रोब्स का कोई सिक्रेशन जो हमारे लाइफ के डे टू डे यूज में, डे टू डे फूड में, बीवरेजेस में यूज होता है, उसके बारे में हम लोग पहले पढ़ रहे हैं. तो नंबर वन इज कार्ड, ठीक है. तो कार्ड, ये तुम लोगों ने 8, 9, 10 के साइंस में भी पढ़ा है कि कार्ड कैसे फॉर्म होता है. मिल्क में जब लैक्टोबेसिलस बोल के एक बैक्टीरिया है, वो बैक्टीरिया जब मिल्क में एक्ट करता है, दैट रिजल्ट्स इन द फॉर्मेशन ऑफ कार्ड, इज नॉट इट. कार्ड में बेसिकली कार्ड फॉर्मेशन होता है जब मिल्क प्रोटीन्स को कुछ कुछ इस बैक्टीरिया के बॉडी से कुछ सिक्रेशंस निकलता है जो मिल्क प्रोटीन्स को ब्रेक कर देता है और मिल्क प्रोटीन्स को क्वागुलेट करवा देता है, ठीक है ना. जो मिल्क प्रोटीन्स टर्शियरी लेवल पे है, क्वार्टरनरी लेवल पे है, उनको ब्रेक करके एकदम सिंपल प्राइमरी लेवल पे ले आया जाएगा. स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन हम लोगों ने पढ़ा है, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी, क्वार्टरनरी. तो जो टर्शियरी क्वार्टरनरी लेवल का बिगर प्रोटीन्स है मिल्क का, उनको तोड़ के सिंपल लेवल पे ले आया जाएगा. जैसे उनको तोड़ के प्राइमरी लेवल पे ले आएंगे, वो लोग क्वागुलेट कर जाएगा, एंड दैट क्वागुलेशन विल गिव राइज टू द
कार्ड. ओके सो देखो लैक्टोबैसिलस लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया ग्रो इन मिल्क एंड कन्वर्ट इट इनटू कार्ड कन्वर्ट्स मिल्क इनटू कार्ड. लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया शॉर्ट फॉर्म LAB एट सुइटेबल टेम्परेचर प्रोड्यूसेस सर्टेन एसिड्स. इसलिए मिल्क को बार बार गर्म करते रहना इंपॉर्टेंट है क्योंकि जैसे ही मिल्क रूम टेम्परेचर में आ जाएगा LAB उसके ऊपर एक्ट करेगा. क्या एक्ट करेगा कि वो अपने बॉडी से कुछ एसिड्स छोड़ेगा कुछ सिक्रेशंस छोड़ेगा विच कोगुलेट एंड पार्शियली डाइजेस्ट मिल्क प्रोटीन्स. जो मैंने अभी बोला मिल्क प्रोटीन्स जो बिगर है उसको तोड़ के सिंपलर लेवल पे ले आया जाएगा कन्वर्टिंग मिल्क इनटू कार्ड. ठीक है कार्ड इज मोर न्यूट्रिशियस एज इट कंटेन्स विटामिन्स स्पेशली B12. ठीक है एंड B12 इज अ विटामिन विच इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द ग्रोथ ऑफ आवर बोन स्किन एंड मेनली B12 इज इंपॉर्टेंट फॉर द मेच्यूरेशन ऑफ RBC. ठीक है ना इन द डिफिशियंसी ऑफ विटामिन B12 हम लोग को एनीमिया हो सकता है. लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया जब कार्ड खाएंगे तो कार्ड के साथ ये बैक्टीरिया भी तो हम लोग खा रहे आर ऑल्सो यूजफुल इन चेकिंग द पॉपुलेशन ऑफ हार्मफुल बैक्टीरिया इन आवर गट. ये लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया हमारे पेट में जाके ये क्या करता है हार्मफुल बैक्टीरिया जो है उसको भी क्लीन आउट करने में वाइप आउट करने में ये मदद करता है. ठीक है एज वेल एज इट इज इजिली डाइजेस्टेबल. जब हमारा एज हो जाता है जब हम लोग 60-50 क्रॉस कर जाते हैं है ना उसके बाद हमारा क्या होता है जो प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम्स डेडिकेटेड फॉर डाइजेस्टिंग मिल्क प्रोटीन्स है ना वो एंजाइम्स का फॉर्मेशन बॉडी में रिड्यूस होने लगता है. काइमोट्रिप्सिन ट्रिप्सिन कार्बोक्सीपेप्टाइडेज ये सब एंजाइम का प्रोडक्शन बॉडी में कम होने लगता है. जब ये सब एंजाइम का प्रोडक्शन बॉडी में कम हो जाएगा ड्यूरिंग आवर लेट एज ड्यूरिंग व्हेन वी आर गेटिंग ओल्ड एट दैट पर्टिकुलर टाइम जब कम हो जाएगा तो मिल्क का डाइजेशन होने में बहुत प्रॉब्लम होता है. अंडर दैट सर्कमस्टेंसेस पेट में बहुत ज्यादा गैस होगा मिल्क पीने से इनडाइजेशन होगा पेट में गैस होगा फ्लेटुलेंस डायरिया ये सब कंस्टिपेशन ये सब का प्रॉब्लम बुढ़ा लोगों को हो सकता है. सो इट इज रिकमेंडेड कि अगर हम लोग बुढ़ा लोगों को मिल्क नहीं देके मिल्क के जगह अगर हम लोग कार्ड दे इट विल बी बेटर फॉर देयर गट बिकॉज वो जो कार्ड है उस कार्ड का जो प्रोटीन्स है उसको तो LAB क्या करेगा ऑलरेडी तोड़ के सिंपल फॉर्म में ले आएगा. तो अगर बुढ़ा के बॉडी में ऑलरेडी अगर कोई एंजाइम कम है तो कम होने से भी क्या फर्क पड़ता है क्योंकि मिल्क का जो प्रोटीन है वो तो ऑलरेडी डाइजेस्टेड फॉर्म में होके बॉडी में आएगा ना अगर कोई बुढ़ा कार्ड खाता है तो. समझ में आया ना. सो इट इज इजी टू डाइजेस्ट कार्ड फॉर द ओल्ड एज पीपल देन टू डाइजेस्ट मिल्क. इफ दे ड्रिंक मिल्क दे विल हैव द प्रॉब्लम ऑफ गैस एंड एसिडिटी वगैरह वगैरह. नेक्स्ट है डोसा एंड इडली. ये चैप्टर में एक इंपॉर्टेंट मैकेनिज्म है आगे जाके मिलेगा एक या दो ही है सीवेज ट्रीटमेंट एंड बायोगैस का फॉर्मेशन वो थोड़ा सा उसमें मैकेनिज्म है बाकी सब इंफॉर्मेशनल है. कौन सा बैक्टीरिया क्या कर रहा है कौन सा माइक्रोब क्या कर रहा है दैट इज यू व्हाट यू नीड टू नो. ओके जैसे डोसा एंड इडली डोसा एंड इडली कैसे बनाते हैं फर्मेंटेशन करेंगे एनएरोबिकली प्रिपेयर करके राइस एंड ब्लैक ग्राम को एनएरोबिक कंडीशन में बहुत टाइम तक रखना पड़ता है. उस एनएरोबिक कंडीशन में ये जो बैक्टीरिया है ल्यूकोनोस्टॉक एंड स्ट्रेप्टोकोकस ये सब बैक्टीरिया उस चीज के ऊपर काम करेगा एनएरोबिकली राइस एंड ब्लैक ग्राम के ऊपर वो एक्ट करेगा और उसके वजह से जो एक प्रिपेरेशन बनेगा एक्ट करने के बाद जो एक प्रिपेरेशन बनेगा इफ यू कीप इट क्लोज फॉर लाइक 1 day और 1.5 day. ठीक है एनएरोबिक कंडीशन में अगर हम लोग राइस एंड ब्लैक को प्रिपेयर करके उसके अंदर रख दे ठीक है ये बैक्टीरिया उसके ऊपर एक्ट करेगा और ये बैक्टीरिया उसके ऊपर एक्ट करने के वजह से हम लोगों को जो आउटकम मिलेगा उस आउटकम से हम लोग डोसा एंड इडली का प्रिपेरेशन कर सकते हैं. कोई अगर घर में डोसा एंड इडली बनाता है तो यू मस्ट नो कि व्हेनेवर वी मेक डोसा और इडली वी कीप द फर्मेंटेड राइस और फर्मेंटेड ब्लैक दाल लाइक दैट फॉर अ वेरी लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम इन ए एयर टाइट कंटेनर. ठीक है उसके बाद निकाल के उससे हम लोग प्रिपेरेशन करते हैं या बनाते हैं जो भी बनाना होता है. ठीक है सो ये लिख लो मूविंग ऑन अहेड. तो यहाँ पे और दो प्रोडक्ट्स के बारे में लिखा है हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स. पहला है चीज. तो वन ऑफ द ओल्डेस्ट फूड आइटम्स वेयर माइक्रोब्स आर यूज्ड. ठीक है चीज भी कैसे बनता है पार्शियली डिग्रेडेड माने पार्शियली ब्रोकन नॉट कम्प्लीटली ब्रोकन मिल्क फैट एज वेल एज मिल्क प्रोटीन एंड मिल्क फैट दोनों का ब्रेकडाउन होगा. जबकि इन केस ऑफ कार्ड ओनली मिल्क प्रोटीन का ब्रेकडाउन होता है नॉट मिल्क फैट. यहाँ पे मिल्क फैट मिल्क प्रोटीन दोनों का पार्शियल ब्रेकडाउन होगा विच विल गिव राइज टू द फॉर्मेशन ऑफ चीज. Different variety of cheese are known with different texture, flavor and taste depending upon the kind of microbe used. ठीक है तो चीज को बनाने के लिए fermentation करने के लिए चीज को properly क्या बोले ripen करने के लिए है ना चीज को properly ripen करने के लिए या
टेबुलेटेड फॉर्म में लाने के लिए, एडिबल फॉर्म में लाने के लिए जो माइक्रोब हम लोग यूज करेंगे उसके अकॉर्डिंगली तीन अलग अलग चीज पाया जाएगा। स्विस चीज ये वही चीज है जो हम लोगों ने टॉम एंड जेरी में बहुत देखा है, लार्ज होल्ड, ठीक है ना, राइपेंड विद द हेल्प ऑफ बैक्टीरिया। देखो प्रोपायोनी बैक्टेरियम शर्मानी, यू विल हैव टू नो द नेम, माय नेम। रोकफोर्ट चीज इज राइपेंड बाय फंजाई पेनिसिलियम रोकफोर्टी। कैमेम्बर्ट चीज इज राइपेंड बाय फंजाई पेनिसिलियम कैमेम्बर्टी, ठीक है। ये सब नाम एकदम कंप्लीटली याद रखने के अलावा कोई उपाय नहीं है। बटर मिल्क है ना, ये भी एक मिल्क का प्रोडक्ट है, ये बनता है स्ट्रेप्टोकोकस क्रेमोरिस, स्ट्रेप्टोकोकस क्रेमोरिस, स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस, लैक्टोबेसिलस एसिडोफिलस, ये सब बैक्टीरिया के मदद से हम लोग बटर मिल्क को बना सकते हैं, ठीक है। सो हियर नेक्स्ट दो लिख दिया है, एक ब्रेड लिखा है। ब्रेड तो सबसे कॉमनली यूज्ड फूड, वन ऑफ द कॉमनली यूज्ड फूड है हमारे घर का। तो ब्रेड को कैसे बनाया जाता है उसके बारे में लिखा है। तो ब्रेड इज प्रिपेयर्ड फ्रॉम डो, ठीक है ना। तो डो हम लोग पहले बनाते हैं, डो तो रोटी बनाने में भी एक डो बनाते हैं। तो डो, आई होप यू अंडरस्टैंड व्हाट इज डो, व्हिच इज फर्मेंटेड बाय यूजिंग बेकर्स ईस्ट। ये ऐसा ईस्ट है जो मार्केट में कॉमनली अवेलेबल ईस्ट है, सैक्रोमाइसिस सेरेविसिये। इस ईस्ट का यूज पिज्जा बनाने में, पिज्जा को पफी बनाने में, ब्रेड बनाने में, एनी काइंड ऑफ ब्रेड रिलेटेड चीजें बनाने में इसका यूज होता है। पफ्ड अप अपीयरेंस, साइंस समझो कि क्यों ये पफिंग होता है, वो साइंस यहाँ पे समझाया जा रहा है। पफ्ड अप अपीयरेंस ऑफ डॉफ इज ड्यू टू द प्रोडक्ट ऑफ CO2 ड्यूरिंग फर्मेंटेशन। जब फर्मेंटेशन करेंगे, जब बैक्टीरिया इस डॉफ के ऊपर एक्ट, सॉरी, जब ये ईस्ट इस डॉफ के ऊपर एक्ट करेगा तो ये ईस्ट इस डो में क्या करेगा, एनएरोबिक रेस्पिरेशन करेगा, एनएरोबिक के लिए बहुत सारा चीजों को ब्रेक डाउन करेगा। उस ब्रेक डाउन के प्रोसेस में कुछ CO2 बनेगा, इथाइल अल्कोहल बनेगा, ठीक है ना। हम लोग जो डो है वो डो बना के हम लोग एनएरोबिक के लिए उसको रख देंगे, उसमें हम लोग ईस्ट ऐड कर देंगे। ईस्ट क्या करेगा, वो एनएरोबिक कंडीशन में उस डो को या उस डो के सेवरल कंपोनेंट्स को जब ब्रेक डाउन करेगा, उस ब्रेक डाउन के प्रोसेस में वो क्या बनाएगा, CO2 एंड इथाइल अल्कोहल। उसके बाद उस डो को हम लोग ओवरनाइट ऐसे रख के निकाल के हम लोग क्या करेंगे, ओवन में डाल देंगे। ओवन में जब उसको हीट मिलेगा, वो हीट क्या करेगा, CO2 गैस अलोंग विद इथाइल अल्कोहल इवापोरेट्स ड्यूरिंग बेकिंग। जब उसका बेकिंग करेंगे हम लोग ओवन के अंदर, तो ये सब इवापोरेट होके एस्केप करेगा, जहां जहां पे वो इथाइल अल्कोहल एंड CO2 प्रेजेंट है वहां से वो एस्केप करेगा। दैट एस्केपिंग मेक्स द ब्रेड पोरस एंड सॉफ्ट, ठीक है। तो ये जो एक टेक्निक है, इस टेक्निक को हम लोग लीवेनिंग टेक्निक बुलाते हैं, ठीक है। ये जो टेक्निक है इसको हम लोग लीवेनिंग टेक्निक बुलाते हैं, ठीक है। यहाँ पे ऊपर में मैं लिख देता हूं लीवेनिंग टेक्निक, बिकॉज ये जो इथाइल अल्कोहल एंड CO2 है वो लीव हो रहा है फ्रॉम दैट डो, इट इज लीविंग ड्यू टू द हीट। सो हेंस दिस प्रोसेस इज कॉल्ड एज लीवेनिंग, दिस प्रोसेस व्हिच मेक्स द ब्रेड पोरस एंड सॉफ्ट, ओके। इट इज कॉज्ड बाय द सीक्रेशन ऑफ 3 एंजाइम्स। ये जो बेकर्स ईस्ट है, 3 एंजाइम छोड़ता है उस डो में, क्या क्या, एमाइलेज माल्टेज जाइमेज, एंड ये तीनों एंजाइम आर नोन टू ब्रेक कार्बोहाइड्रेट्स, ओके। सो ड्यूरिंग दैट ब्रेक डाउन CO2 एंड इथाइल अल्कोहल फॉर्म होगा, जो हम लोग जब हीट देंगे, बेकिंग करेंगे, तो हीट ये दोनों को एस्केप करवाएगा, उस एस्केप के वजह से पोर्स आएगा, एंड इसका जो टेक्सचर है, नेचर है, वो सॉफ्ट टाइप का बन जाएगा। माइक्रोब्स आर आल्सो यूज्ड टू फर्मेंट फिश, सोयाबीन, बैम्बू शूट, ये सब एक एक्स्ट्रा एग्जांपल यहाँ पे मैंने दे दिया है। सोयाबीन एंड व्हीट, इन दोनों को मिला के जब हम लोग फर्मेंटेशन करेंगे तो हम लोग को मिलेगा सोया सॉस, ब्राउन कलर एक सॉस है जो हम लोग चाइनीज फूड में काफी ज्यादा यूज करते हैं, है ना, चिली चिकन वगैरह में, ये सब में यूज होता है। तो दैट सोया सॉस ऐसे करके प्रोड्यूस होता है, ठीक है। मेकअप्स, सो यहाँ पे अभी हम लोग माइक्रोब्स इन इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, हाउस होल्ड प्रोडक्ट खत्म हो गया, एंड आज हम लोग यही दो डिस्कस करेंगे, माइक्रोब्स इन हाउस होल्ड प्रोडक्ट एंड इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट, ठीक है। सीवेज ट्रीटमेंट, ये सब मैं नेक्स्ट वीडियो में डालूंगा। तो माइक्रोब्स इन इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट में पहला जो प्रोडक्ट जिसके बारे में हम लोग को डिस्कस करना है इज फर्मेंटेड बीवरेजेस, ठीक है। दैट मीन्स दारू के बारे में डिस्कशन है, ठीक है। ईस्ट स्पीशीज आर यूज्ड इन अल्कोहलिक फर्मेंटेशन, ठीक है। तो यहाँ पे ब्रेड के फर्मेंटेशन, डो फर्मेंटेशन में जो ईस्ट यूज होता है, उसी ईस्ट के यूज से हम लोग अल्कोहलिक बीवरेजेस भी बना सकते हैं, या अल्कोहलिक बीवरेजेस का प्रोडक्शन कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल सैक्रोमाइसिस सेरेविसिये, उसको हम लोगों ने क्या बुलाया था, बेकर्स ईस्ट, इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज ब्रूअर्स ईस्ट। इससे हम लोग क्या बना सकते हैं, बियर।
सेक्रोमाइसिस एलिप्सोइडेंस वाइन ईस्ट, इससे हम लोग बनाते हैं वाइन, ठीक है। उसी तरीके से अलग ईस्ट स्पीशीज है जो सेरेबिसिया, उस सेरेबिसिया से तुम अगर सेरेबिसिया से तुम अगर फ्रूट का अगर तुमने सेरेबिसिया से तुमने अगर फ्रूट का फर्मेंटेशन किया है ना, तो तुमको बियर मिलेगा। सेरेबिसिया से तुमने अगर फ्रूट का फर्मेंटेशन किया तो वाइन मिलेगा, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ फ्रूट। अब सेरेबिसिया के मदद से बोले तुमने ग्रेन का फर्मेंटेशन कर दिया, कोई भी ग्रेन का, वो ग्रेन के फर्मेंटेशन से जो एल्कोहल बनेगा, दैट एल्कोहल इज बेसिकली दिस विस्की वगैरह, ठीक है। एज वेल एज उसका फॉर्मेशन में भी कुछ अलग टेक्निक है, वो मैं बताऊंगा। देखो यहाँ पे रॉ मटेरियल क्या यूज किया जाता है फॉर मेकिंग फर्मेंटेड बीवरेजेस, माल्टेड सीरल्स, सीरल्स कोई भी सीरल्स ले लो, पल्सेस है ना, ग्रेन्स कुछ भी, मोलासेस। मोलासेस इज अ ब्राउन कलर सुगरी, ब्राउन कलर हाईली विस्कस एक लिक्विड होता है जो सुगर केन, बीट रूट ये सब का ये सब से बनाया जाता है, ठीक है। फ्रूट जूसेस प्रोड्यूस इथानॉल बाय फर्मेंटेशन, मोलासेस आर मोर कॉमन सब्सट्रेट फॉर इथानॉल प्रोडक्शन, ठीक है। मोलासेस में बहुत जल्दी फर्मेंटेशन होता है एंड बहुत हाई अमाउंट ऑफ एल्कोहल उसमें प्रोड्यूस होता है, ठीक है। डिपेंडिंग अपॉन द रॉ मटेरियल क्या यूज कर रहे हो, जैसे कि बियर वगैरह में हम लोग ऑरेंज जूस है ना ये सब का यूज करते हैं, लेकिन जबकि ये जो वाइन वगैरह है उसमें हम लोग चेरी है ना, चेरी उसके बाद प्लम ये सब का यूज करते हैं। तो क्या रॉ मटेरियल यूज कर रहे हो, विस्की बनाने के लिए हम लोग ग्रेन का यूज करेंगे जैसे कि मैंने बोला, वोडका बनाने के लिए आलू का यूज करेंगे है ना, उस तरीके से रॉ मटेरियल यूज फॉर फर्मेंटेशन एंड द टाइप ऑफ प्रोसेसिंग। फर्मेंटेशन होने के बाद जो मटेरियल बनेगा फर्मेंटेशन के बाद उसको तुम कैसे प्रोसेस कर रहे हो, विथ और विदाउट डिस्टिलेशन। अगर डिस्टिलेशन नहीं कर रहे हो तो उसमें अल्कोहल का परसेंटेज कम रहेगा, जैसे कि वाइन बियर ये सब में अल्कोहल का परसेंटेजेस कम रहता है। क्यों कम रहता है, बिकॉज इनको हम लोग डिस्टिलेशन नहीं करते। नाउ डोंट आस्क मी व्हाट इज डिस्टिलेशन, ये सब तुम लोगों ने 8-9-10 में पढ़ा है। तो डिस्टिलेशन प्रोसेस में हम लोग क्या करते हैं, कंसंट्रेटेड प्रोडक्ट को एक्वायर कर सकते हैं ना, तो वाइन एंड बियर जो है वो डिस्टिलेशन प्रोडक्ट नहीं है, इसलिए वाइन एंड बियर में जो अल्कोहल का अमाउंट है वो कम होता है, नशा कम लगता है, जबकि विस्की राम वोडका ये सब जो है ये सब ड्रिंक्स में क्या हो जाएगा, ये सब ड्रिंक्स में डिस्टिलेशन होगा और डिस्टिलेशन होने की वजह से अल्कोहल ज्यादा कंसंट्रेटेड फॉर्म में उसमें प्रेजेंट रहता है, ज्यादा अमाउंट में प्रेजेंट रहता है, बहुत ज्यादा नशा लगता है। सो डिफरेंट टाइप्स ऑफ अल्कोहलिक ड्रिंक्स आर ऑब्टेन्ड, ठीक है, बाय यूजिंग द टाइप ऑफ रॉ मटेरियल एंड यू आर डूइंग डिस्टिलेशन और नॉट, ठीक है। तो उसके बारे में थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन मैं और दे रहा हूं, तो यहाँ पे देख सकते हो थोड़ा और इन्फॉर्मेशन तुम लोगों को दिया है, वही जो बोला था कि वाइन एंड बियर आर प्रोड्यूस विदाउट डिस्टिलेशन, हेंस लो अल्कोहल कंसंट्रेशन, जबकि विस्की ब्रेंडी रम आर प्रोड्यूस बाय डिस्टिलेशन और फर्मेंटेड ब्रॉथ हाई अल्कोहल कंसंट्रेशन। तो जिसको डिस्टिलेशन करेंगे उसमें अमाउंट ऑफ अल्कोहल का कंसंट्रेशन ज्यादा रहेगा, जिसमें डिस्टिलेशन नहीं करेंगे उसमें कम रहेगा, ठीक है। सो यहाँ पे दे दिया अल्कोहल सब्सट्रेट यूज्ड कंसंट्रेशन ऑफ अल्कोहल, बियर किन चीजों से बनता है, कंसंट्रेशन ऑफ अल्कोहल कितना है, वाइन क्या से बना है, कंसंट्रेशन ऑफ अल्कोहल, विस्की ब्रेंडी रम वोडका क्या क्या चीजों से बना है एंड अमाउंट ऑफ अल्कोहल कंसंट्रेशन कितना रहता है, उसके बारे में यहाँ पे इंफॉर्मेशन दे दी है, ठीक है। सो यहाँ पे अभी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं द सेकेंड एंटिटी माइक्रोब्स इन इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट। पहला हम लोगों ने बीवरेजेस के बारे में पढ़ा, फर्मेंटेड बीवरेज वॉज द फर्स्ट वन अंडर दिस हेडिंग माइक्रोब्स इन इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट। नाउ वी आर discussing about the second entity of microbes in industrial product, that is antibiotics. So antibiotics से सब लोग भली भूति पहचान सब लोगों का है, कभी ना कभी हम लोगों को antibiotics खाना पड़ाई है life में in order to fight against the disease causing microbe. Antibiotic, anti माने against, biotic माने bio माने क्या, bios means life, that means this is a chemical which is used against a life. बैक्टीरिया एक लाइफ है, वो हमारे बॉडी के अंदर आया है, हम लोग एंटीबायोटिक खा के उस बैक्टीरिया को मार रहे हैं, मतलब हम लोग एक लाइफ को मार रहे हैं है ना, तो अगेंस्ट अ लाइफ दिस केमिकल वर्क्स, इसलिए एंटीबायोटिक ये नाम आया है, ठीक है। केमिकल सब्सटेंसेस प्रोड्यूस्ड बाय सर्टेन माइक्रोब्स व्हिच किल और रिटार्ड द ग्रोथ ऑफ अदर माइक्रोब्स डिजीज कॉजिंग, तो ये एंटीबायोटिक एक ऐसा केमिकल है जो एक माइक्रोब ही हम लोग को बना के देगा, और ये केमिकल एक माइक्रोब से हम लोग लेते हैं और ये केमिकल हम लोगों को एक दूसरा माइक्रोब जो हमारे लिए हजार्डस है, जो हमारे में डिजीज कॉज करता है, उसको मारने के लिए हम लोग यूज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो एक इंटरेस्टिंग पॉइंट मैंने लिखा है रिगार्डिंग द डिस्कवरी ऑफ
एंटीबायोटिक्स कैसे डिस्कवर हुआ. फर्स्ट एंटीबायोटिक वॉज डिस्कवर्ड बाई एलेक्जेंडर फ्लेमिंग वाइल वर्किंग ऑन स्टेफाइलोकोसी बैक्टेरिया. ये जो इंसान है एलेक्जेंडर फ्लेमिंग, वो क्या किया, उसने एक पेट्री डिश लिया और उस पेट्री डिश में उसने अगारोस जेल डाला, अगर जेल डाला, और इसमें वो कुछ बैक्टीरियल कॉलोनी ग्रो कर रहा है, ठीक है ना. तो बैक्टीरियल कॉलोनी ग्रो किया, बैक्टीरियल कॉलोनी का ग्रोथ को ऑब्जर्व किया, उसके बाद एक डिश को उसने बिना वॉश किए, बिना क्लीन किए, उसका एक्सपेरिमेंट खत्म, उसने बैक्टीरियल कॉलोनी का फॉर्मेशन इस पेट्री डिश में देख लिया, फिर भी उसने ड्यू टू लेजीनेस उसने क्या किया, इस पेट्री डिश को बिना वॉश किए उसने रख दिया और कुछ दिन तक उसके नजर से ये दूर रहा ये पेट्री डिश, ठीक है ना. कुछ दिन बाद वो देखता है इस पेट्री डिश में, ठीक है ना, इस पेट्री डिश में जो स्टेफाइलोकोसी बैक्टीरिया का कॉलोनी है वो इतना बड़ा था, इतना बड़ा ही रह गया. इसमें तो अगारोस जेल रह गया, उसने वॉश नहीं किया, बैक्टीरिया के कॉलोनी को ग्रो करना चाहिए था लेकिन ग्रो नहीं कर रहा है, वो इतना बड़ा कॉलोनी था, इतना बड़ा होके रह गया है. काय को, क्योंकि इस पेट्री डिश में ग्रो कर गया है सम अदर ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म, कुछ और ऑर्गेनिज्म का ग्रुप ग्रो कर गया है. वो क्या है, वो है कॉलोनी ऑफ फंजाई. और कॉलोनी ऑफ फंजाई जो है उसको हम लोग क्या बुलाते थे, कॉलोनी ऑफ फंजाई को हम लोग बुलाते हैं मोल्ड, ठीक है ना. जो फंजाई का कॉलोनी होता है उसको हम लोग मोल्ड बुलाते हैं, याद रखना, ठीक है ना. तो ये जो फंजाई का कॉलोनी है वो क्या कर रहा है, वो ऐसा कुछ केमिकल छोड़ रहा है जिसके वजह से ये बैक्टीरिया और प्रोलिफेरेट नहीं कर पा रहा है. यहां से आइडिया निकला कि ये जो फंजाई है, ये फंजाई का कॉलोनी ऐसा कोई केमिकल छोड़ रहा है जो बैक्टीरियल ग्रोथ को प्रिवेंट कर रहा है. दैट मींस एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म, मोल्ड इज ए ग्रुप ऑफ फंजाई, एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म का सिक्रेशन दूसरे माइक्रो ऑर्गेनिज्म को मारने में काम में आ सकता है. ये आइडिया आया, ठीक है. तो वही देखो, ही ऑब्जर्व अ मोल्ड कॉलोनी ऑफ फंजाई ग्रोइंग इन वन ऑफ हिज अनवॉश्ड कल्चर प्लेट अराउंड विच स्टेफाइलोकोसी कुड नॉट ग्रो, अराउंड विच स्टेफाइलोकोसी कुड नॉट ग्रो. ही फाउंडेड दैट द केमिकल प्रोड्यूस्ड बाय फंजाई नेम्ड, जो ये फंजाई का जो कॉलोनी यहाँ पे मोल्ड जो है उस फंजाई का नाम है पेनिसिलियम नोटाटम, एब्सटेंड और रिफ्रेंड बैक्टीरियल ग्रोथ. ठीक है, जहां जहां पे इस फंजाई का कॉलोनी बना, मोल्ड बना, उसने उसके आसपास बैक्टीरियल ग्रोथ को होने नहीं दिया. हेंस ही नेम्ड इट एज पेनिसिलिन. इसलिए जो पहला एंटीबायोटिक डिस्कवर हुआ उसका नाम पेनिसिलिन रखा गया. हाउएवर इट्स फुल पोटेंशियल एज एन इफेक्टिव एंटीबायोटिक, ठीक है, कि ये प्रॉपर एंटीबायोटिक है, ये प्रॉपरली बहुत सारा बैक्टीरिया के अगेंस्ट में ये काम करता है, ये सब एक्सपेरिमेंट करना, ठीक है, एक इविडेंस लेके आना, इस एंटीबायोटिक को मेडिसिन के रूप में लेके आना और लोगों को यूज करने लायक इस चीज को बनाना, ये काम किया किसने, वाज एस्टेब्लिश्ड बाय अर्नेस्ट चेन एंड हॉवर्ड फ्लोरी. फ्लेमिंग ने जस्ट डिस्कवर किया, लेकिन इस चीज का इफेक्टिवनेस अगेंस्ट डिफरेंट बैक्टीरिया को जानना, ठीक है, ये पेनिसिलिन किस किस बैक्टीरिया को मार सकता है, ये सब एक्सपेरिमेंट करना, ये सब रिकमेंडेशन देना कि ये डिजीज अगर इस बैक्टीरिया ने किया, तुम ये पेनिसिलिन खाओगे तो ठीक हो जाएगा. पेनिसिलिन को मेडिसिनल लेवल पे लेके आना और उसका यूज करने लायक बनाना, वो इन दोनों ने किया है, ठीक है, जिसके वजह से 1945 में थ्री ऑफ देम, फ्लेमिंग, चेन, फ्लोरी, तीनों को नोबेल प्राइज से नवाजा गया, माने कॉन्ग्रेचुलेट किया गया, या हो गया, समझ में आया होगा तुम लोगों को, वो किया गया, ठीक है. और वर्ल्ड वॉर टू में अमेरिकन सोल्जर्स ने काफी ज्यादा पेनिसिलिन का यूज किया था, ड्यूरिंग वही 1945 के आसपास ही हमारा वर्ल्ड वॉर टू चल रहा था, तो तब इन दोनों इंसानों ने मेडिसिनल लेवल पे इसका यूज लेके आए, और जिसका बहुत प्रोलिफिक यूज या एक्सटेंसिव यूज किया अमेरिकन सोल्जर्स ने ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर टू. सो यहाँ पे एंटीबायोटिक का एक और कैरेक्टर, पहला वाला कैरेक्टर में हम लोगों ने व्हाट इज एंटीबायोटिक एंड हाउ एंटीबायोटिक वाज डिस्कवर्ड, है ना, वो पढ़ा है. यहाँ पे एक और पॉइंट एंटीबायोटिक के बारे में जस्ट जनरल पॉइंट ऐड करके रख सकते हो, दैट एंटीबायोटिक्स हैव ग्रेटली इंप्रूव्ड आवर कैपेसिटी टू ट्रीट मेनी डेडली डिजीजेस लाइक, ठीक है ना, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, प्लेग, हूपिंग कॉफ, डिप्थेरिया, लेप्रोसी व्हिच यूज्ड टू किल मिलियंस ऑल ओवर द ग्लोब, ठीक है. लेकिन आजकल हम लोग को ये सब डिजीज होने से हम लोग एंटीबायोटिक खरीद के अगर खा दे तो हम लोग ठीक हो जाएंगे, ठीक है ना. एंटीबायोटिक्स ऑब्टेंड, ये तो जस्ट कैरेक्टर है, दिस इज इंपॉर्टेंट. डिफरेंट टाइप्स ऑफ एंटीबायोटिक ऑब्टेंड फ्रॉम डिफरेंट टाइप्स ऑफ सोर्सेस. पहला एंटीबायोटिक बेसिट्रासिन, ये एक बैक्टीरिया से ऑब्टेंड होता है जिस बैक्टीरिया का नाम है बेसिलस लाइकिनीफॉर्म्स.
इसके बाद मैं कुछ लिस्ट ऑफ एंटीबायोटिक लिख रहा हूं, दीज आर गिवन बाय एस्कोमाइसिटिस, ईस्ट एस्कोमाइसिटिस, उन लोगों से बहुत सारा एंटीबायोटिक हम लोग ऑब्टेन करते हैं. क्या क्या है? टेट्रासाइक्लिन विच इज ऑल्सो कॉल्ड एज ओरियोमाइसिन, ना ये है सोर्स, ठीक है, ये एस्कोमाइसिटिस से ऑब्टेन करेंगे. क्लोराम्फेनिकॉल इससे, इरिथ्रोमाइसिन इससे, स्ट्रेप्टोमाइसिन इससे, ठीक है ना. तो ये सब नोट्स बनाओ. तो वही नेम ऑफ एंटीबायोटिक एंड सोर्स, कौन से एनिमल से ऑब्टेन किया, एनिमल बोले कौन से माइक्रोब से ऑब्टेन किया जाता है, उसके बारे में लिखा ही चल रहा है. एस्कोमाइसिटिस का हम लोग लिख रहे थे, तो वहां पे चार लिखा, 5, 6 ये भी एस्कोमाइसिटिस, ये टेरामाइसिन, नियोमाइसिन, ठीक है, दीज आर ईस्ट एस्कोमाइसिटिस, जिससे हम लोग ये सब एंटीबायोटिक ऑब्टेन करते हैं. पेनिसिलिन, ग्रेसियोफुलविन, फुमाजिलिन, ये जो तीन एंटीबायोटिक है ये हम लोग ऑब्टेन करते हैं फंजाई से. सो दीज थ्री आर फंजाई. ओके, सो पहला वाला सिर्फ बैक्टीरिया था, फिर जो सिक्स तुम लोग लिखोगे अभी वो 6 ईस्ट एस्कोमाइसिटिस एंड देन दिस 3 फंजाई, ठीक है. माइक्रोब्स इन इंडस्ट्रियल यूज का लास्ट पार्ट में हम लोग आ गए हैं. पहला पार्ट था एल्कोहल बीवरेजेस, पहला पार्ट था फर्मेंटेड बीवरेजेस, सेकंड पार्ट था एंटीबायोटिक, अब थर्ड पार्ट विच इज केमिकल एंजाइम एंड अदर बायोएक्टिव मॉलिक्यूल्स, ठीक है. बायोएक्टिव मॉलिक्यूल्स क्या है उसका डेफिनेशन दे दिया है, विच आर फंक्शनल इन लिविंग सिस्टम. सो बायोएक्टिव मॉलिक्यूल्स कुछ ऐसा मॉलिक्यूल्स है विच आर फंक्शनल इन लिविंग सिस्टम एंड कैन इंटरेक्ट विद देयर कॉम्पोनेंट्स, या फिर लिविंग सिस्टम के अंदर का कोई कॉम्पोनेंट के साथ ये जो बायोएक्टिव मॉलिक्यूल है ये इंटरेक्ट कर सकता है, उसको बना सकता है, उसको बिगाड़ सकता है, ठीक है, लाइक दैट. माइक्रोब्स आर यूज फॉर कॉमर्शियल एंड इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन ऑफ सर्टेन केमिकल्स, ठीक है. क्या क्या केमिकल्स, लाइक क्या क्या केमिकल्स बनाने में माइक्रोब्स यूज होगा कॉमर्शियली प्रोडक्शन, क्या क्या केमिकल्स. पहला एल्कोहल, एल्कोहल हम लोग प्रोडक्ट प्रोड्यूस करके क्या करते हैं, कॉमर्शियली सेल करते हैं कि नहीं, दुकान दुकान में. तो एल्कोहल बनाने में ईस्ट यूज होता है जो हम लोगों को इथानॉल बना के देता है, एंड दिस इथानॉल इज द एल्कोहल विच इज प्रेजेंट इन द बीवरेजेस ड्रिंक्स, ठीक है, दारू जो लोग पीते हैं. और भी क्या क्या बायोएक्टिव मॉलिक्यूल्स है उसका लिस्ट देख लेते हैं. सो ये है इंडस्ट्रियल यूज का सेकेंड बायोएक्टिव एजेंट, बायोएक्टिव मॉलिक्यूल. पहला बायोएक्टिव मॉलिक्यूल एल्कोहल था, सेकेंड है ऑर्गेनिक एसिड. तो सर्टेन माइक्रोब्स हैव द एबिलिटी, कैसे बनता है ऑर्गेनिक एसिड, बाय कन्वर्टिंग कार्बोहाइड्रेट इनटू ऑर्गेनिक एसिड, ठीक है. तो कौन सा माइक्रोब क्या एसिड बनाता है और उसका यूज क्या है, जैसे कि ये वाला माइक्रोब ये वाला प्रोडक्ट बनाएगा और इस प्रोडक्ट का यूज हम लोग डाइंग, इंक फॉर्मेशन, मेडिसिन, प्रिजर्वेशन ऑफ फूड, ये सब में करते हैं. ये बैक्टीरिया है जो ये एसिड बनाता है, इस एसिड से हम लोग विनेगर बनाते हैं. ये भी एक बैक्टीरिया है जो ये एसिड बनाता है, इससे भी हम लोग एक एडिबल फूड बनाते हैं. लैक्टोबैसिलस के बारे में तो हम लोगों ने पढ़ा ही है, ठीक है, तो ये भी नोट में ऐड करो. सो यहाँ पे तीसरा प्रोडक्ट, ठीक है, तीसरा बायोएक्टिव मॉलिक्यूल के बारे में बात किया गया है जो है एंजाइम. तो जितना भी टोटल एंजाइम अब तक डिस्कवर हुआ है उसका सिर्फ 1 या 1.5% ही एंजाइम इंडस्ट्रियल यूज में या कोई प्रोडक्शन मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में यूज होता है, ठीक है. तो क्या क्या है वो एंजाइम्स, यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं. लाइपेजेस, ठीक है, ये एक एंजाइम है जो हम लोग ऑब्टेन करते हैं फ्रॉम कैंडिडा लाइपोलाइटिका बैक्टीरिया एंड जियोट्रिकम कैंडिडम, ये सब बैक्टीरिया से हम लोग ऑब्टेन करते हैं. डिटर्जेंट फॉर्मुलेशन, हम लोग जो डिटर्जेंट पाउडर यूज करते हैं उसमें लाइपेसेस प्रेजेंट रहता है जो ऑयली स्टेन्स को रिमूव करने के काम में आता है, ठीक है. पेक्टिनेसेस ऑब्टेन फ्रॉम एस्पार्गिलस नाइजर बाइसोक्लेमाइस फुल्वो. प्रोटीएसेस, ठीक है, ऑब्टेन फ्रॉम मोटीरेला रेनिस्पोरा एस्पार्गिलस स्पीशीज. ये जो दो एंजाइम है ये फ्रूट जूसेस का क्लीनिंग या फ्रूट जूसेस क्लेरिफाइंग करने में मदद करता है. घर में जो हम लोग फ्रूट जूस बनाते हैं उसमें बहुत सारा फ्रूट रेसिड्यूस रह जाता है जिसके वजह से वो जूस इतना क्लियर टाइप का नहीं होता है. लेकिन हम लोग जो प्राण का लीची खाते हैं या फिर ट्रोपिकाना का जूस खाते हैं, है ना, आजकल तो पल्पी बनाना शुरू किया है, लेकिन पहले का जूसेस में पल्पी नहीं होता था, पहले का जूस बहुत क्लियर होता था. और कैसे वो जूसेस क्लेरिफाई होता था, इन दोनों एंजाइम्स के मदद से क्लेरिफाई होता था, ठीक है. नेक्स्ट है स्ट्रेप्टोकाइनेस, ये स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया से ऑब्टेन किया जाता है एंड ये एंजाइम एक क्लॉट बस्टर है. माने अगर किसी को हार्ट अटैक हो गया, कोई ब्लड वेसल ब्लॉक हो गया
या हार्ट के अंदर कोई ब्लड क्लॉट हो गया, ब्लड वेसल के अंदर ब्लड क्लॉट हो गया, तो स्ट्रेप्टोकाइनेस अगर इंजेक्ट कर देंगे तो ये स्ट्रेप्टोकाइनेस उस क्लॉट को ब्रेक डाउन कर देगा। तो ये स्ट्रेप्टोकाइनेस एंजाइम इज वेरी मच यूजफुल स्पेशली फॉर ट्रीटिंग द पेशेंट्स हु हैव अंडरगन मायोकार्डियल इन्फार्क्शन, दैट इज हार्ट अटैक। ठीक है, एमाइलेज एंजाइम, ठीक है, ये ऑप्टेन फ्रॉम एस्पारगिलास राइजोपास बेसिलस, स्टार्च डिग्रेडेशन, स्टार्च को ब्रेक डाउन करके बहुत सारा कार्बोहाइड्रेट प्रोडक्ट्स बनाने में हम लोग को मदद करता है, जिनसे हम लोग डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्वीटनर या आर्टिफिशियल स्वीटनिंग एजेंट वगैरह बना सकते हैं या डिफरेंट स्वीटनिंग एजेंट बना सकते हैं। ठीक है, वो उसका एप्लीकेशन है एमाइलेज। वैसे भी एमाइलेज कार्बोहाइड्रेट स्प्लिटिंग एंजाइम है, वो तो हम लोग को पता है। नोट बनाओ, तो यहाँ पे बायोएक्टिव एजेंट का लास्ट दो लिख दिया है, बहुत टायर्ड हो गया हूँ और बिकॉज ये पोर्शन कम्प्लीटली इंफॉर्मेशनल है इसलिए टायरिंग और ज्यादा लग रहा है। कुछ समझाने का कुछ मैकेनिज्म होता तो और अच्छा लगता, जो भी हो पढ़ना तो पड़ेगा, नीट में तो आता है यहाँ से क्वेश्चन। साइक्लोस्पोरिन इज अवर फोर्थ बायोएक्टिव एजेंट दैट वी आर टॉकिंग। सो बायोएक्टिव एजेंट का नंबर वन था एल्कोहल, टू में हम लोगों ने डिस्कस किया रिगार्डिंग ऑर्गेनिक एसिड्स, नंबर थ्री में हम लोगों ने डिस्कस किया एंजाइम, नंबर फोर, नंबर फाइव खत्म। नंबर फोर में साइक्लोस्पोरिन है जो एक फंगस प्रोड्यूस करता है, साइक्लोस्पोरिन के बारे में ह्यूमन हेल्थ में पढ़ चुके हैं, ऑर्गेन ट्रांसप्लांटेशन के होने के बाद सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी को सप्रेस करने का ड्रग है ये ड्रग खाने से सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी सप्रेस रहेगा। नंबर फाइव स्टेटिन, स्टेटिन जो है ये यीस्ट प्रोड्यूस करता है, नाम मोनास्कस पर्बरियस, ये क्या करता है, इट इज अ ब्लड कोलेस्ट्रॉल लोअरिंग एजेंट। किसी भी पेशेंट को अगर हाई बीपी है, तो हाई बीपी है या हार्ट का कोई इशू है, तो उसमें ज्यादातर चांसेस यही है कि कोलेस्ट्रॉल का डिपोजिशन हुआ है या बॉडी में कोलेस्ट्रॉल का लेवल बहुत ज्यादा हो गया है। ठीक है, ब्लड वेसल को कोलेस्ट्रॉल ने नैरो कर दिया इसलिए ब्लड प्रेशर बढ़ गया है, तो कोलेस्ट्रॉल लोअरिंग एजेंट है। कैसे लोअर करता है, कॉम्पिटेटिव इनहिबिशन तुम लोग को मैंने पढ़ाया था एंजाइम्स में। ठीक है, तो ये कॉम्पिटेटिव इनहिबिशन करता है। स्टेटिन एक्ट्स एज अ कॉम्पिटेटिव इनहिबिटर बाय रिसेम्बलिंग लाइक मेवालोनेट, ये है सबस्ट्रेट, दिस इज द सबस्ट्रेट मेवालोनेट जो हमारा लीवर बनाता है जब हम लोग बहुत ज्यादा फैट ओरिएंटेड खाना खाते हैं या बहुत ज्यादा कार्बोहाइड्रेट खाते हैं। तो बहुत ज्यादा कार्बोहाइड्रेट या फैट जब खाएंगे तो हमारा लीवर उस एक्स्ट्रा कार्बोहाइड्रेट या फैट को कन्वर्ट कर देगा इनटू व्हाट, मेवालोनेट, दिस इज द सबस्ट्रेट। इस सबस्ट्रेट के ऊपर एक्ट करता है एक एंजाइम, जो एंजाइम का नाम है बीटा हाइड्रोक्सी बीटा मिथाइल ग्लूटेराइल COA रिडक्टेस। ठीक है, एकदम छोटा नाम है, बीटा हाइड्रोक्सी बीटा मिथाइल ग्लूटेराइल COA रिडक्टेस, एकदम छोटा नाम। तो ये जो एंजाइम है, ये एंजाइम जब इस सबस्ट्रेट के ऊपर एक्ट करता है तो कन्वर्ट कर देता है इस सबस्ट्रेट को इनटू कोलेस्टेरॉल। हम लोग स्टेटिन खाएंगे तो स्टेटिन क्या होगा, इस सबस्ट्रेट के जैसा। ठीक है, यहाँ पे मतलब स्टेटिन एंजाइम है, ये सबस्ट्रेट है और ये दोनों का स्ट्रक्चर सेम है, स्टेटिन और मेवालोनेट का, तो वो दोनों क्या करेगा। ठीक है ना, सॉरी स्टेटिन यहाँ पे इनहिबिटर है, ठीक है ना, और मेवालोनेट सबस्ट्रेट है एंड बीटा हाइड्रोक्सी ये एंजाइम है। ठीक है, तो इस एंजाइम में ये सबस्ट्रेट आके फिट होगा तब कोलेस्ट्रॉल बनेगा, लेकिन ये सबस्ट्रेट के साथ ये इनहिबिटर कंपटीशन करेगा, करके कोलेस्ट्रॉल का फॉर्मेशन होने को नहीं देगा अच्छे से, जिसके वजह से बॉडी में कोलेस्ट्रॉल कम हो जाएगा, उसके वजह से आदमी बच जाएगा। बस हो गया, यहाँ तक तुम लोग नोट बना लो। नेक्स्ट डिस्कशन विल बी लिटिल बिट फन फील्ड, क्योंकि उस डिस्कशन में सीवेज ट्रीटमेंट है, देन उस डिस्कशन में सीवेज ट्रीटमेंट है, फिर उस डिस्कशन में तुम्हारा बायोगैस प्रोडक्शन, ये सब हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आज यहीं पे रुकते हैं, अच्छे से नोट बना लो। और ये आज का जो लेक्चर है ये तो तुम लोग का मेमोरी पावर को तगड़ा कंपटीशन देगा, अच्छा अच्छे से मेमोरी लगा के इसको पढ़ना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा। चलो बाय बाय।